चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आप देख सकते हैं इन प्यारे पंछियों को। ये प्यारे पंछी जो पेड़ों पे रहना पसंद करते हैं, आज़ादी पसंद करते हैं। इन्हें देख सकते हैं आप, कितने सुंदर लगते हैं ये देखने में। इनकी ध्वनि भी उतनी ही सुंदर है जितने ये सुंदर हैं। पेड़ों पे रहना पसंद ये पंछी, मेरे प्यारे पंछी। आप देख सकते हैं इन्हें पेड़ों पे रहना कितना पसंद है। ये सुंदर पक्षी, ये प्यारे पक्षी कितने सुंदर हैं, कितने अच्छे हैं। सबसे मिलजुल के रहते हैं ये पक्षी।
प्यार की बोली बोलना पसंद करते हैं पंछी। प्यार की बोली से ही चल पड़ते हैं ये पंछी, ये प्यारे पंछी मेरे। सिर्फ प्यार की बोली जानते हैं। सावित्री इनको अपनी आवाज़ दे रही है, इनको दाना पानी दें, इनकी रक्षा करें। सच्चा सुख इसी में। आप देख सकते हैं प्यारे पंछी, मेरे और आपके प्यारे पंछी, सबके दुलारे पंछी, सृष्टि का हिस्सा पंछी। हर हर महादेव, हर हर महादेव।